बंदर डेजर्ट में एक पेड़ पर रहता था। बंदर को एक दिन एक बहुत बड़ा घड़ा दिखाई देता है। बंदर एक लकड़ी के सहारे घड़े पर चढ़ जाता है। बंदर देखता है कि घड़ा पानी से भरा हुआ है। बंदर तुरंत समझ जाता है और एक पाइप को घड़े में लगा देता है। पाइप से पानी बाहर निकलने लगता है। जिंदा बचे जानवर पानी पीते हैं। फिर बंदर एक बहुत बड़ा पाइप घड़े में लगा देता है। देखते ही देखते सारे रेगिस्तान में पानी फैल जाता है। जंगल में हरियाली छाने लगती है और सभी जानवर खुश होते हैं। तभी बंदर रोने लगता है। फिर लाइक, सब्सक्राइब नहीं।